राम राम मेरे भाइयों। अभी मैं टेरेस पे हूँ 10th फ्लोर पे, और अभी मैं हूँ भवानी नगर डेफोडिल सोसाइटी। और ये जो हमारे बैक साइड में देख रहे हैं कनकिया रेन फॉरेस्ट है, और ये नया बिल्डिंग बन रही है। और अभी जो मैं हूँ मैं डेफोडिल, ये हॉलीवुड होटल करके है, और ये मरेल एजुकेशन एकेडमी स्कूल, ये भवानी टावर 7 हिल्स हॉस्पिटल, ये अपना वसंतोषी से नमन प्रीमियम। तो अभी हम 10 फ्लोर से, ये हमारे साथ देख सकते हैं रस्सी है, ये रस्सी डाला हुआ है। तो अभी हम इससे उतरने वाले हैं। तो अभी हम सेफ्टी बेल्ट पहनने वाले हैं इस तरह से, एक हाथ से पहनेंगे, थोड़ा दिक्कत हो सकती है बट कोई बात नहीं। हे भोला शंकर महाराज की जय हो। ये हमने सेफ्टी पहन लिए हैं, और अभी हम आउटसाइड में जाने का तैयारी कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं हमने सेफ्टी बेल्ट पहन लिए हैं। तो अभी हम उतरने वाले हैं। 4 महल का भी सामान लियो सबने। 4 माले के ग्राउंड फ्लोर से लेना है मेरे को। खाली यहाँ पर 7 फ्लोर का PRV को यहाँ से चेंज करेंगे, 8 फ्लोर से रिफ्यूज से। बाकी वो 4 माले पर ग्राउंड से लेके करता हूँ। अभी इस तरह से पेपर टेप इसमें लगाएंगे। और ये है अपना PRV, जिसको हमको तिल जो है नीचे से लगाएंगे।
इस तरह से टेफ्लॉन टेप लगाया गया है। हाँ भाई क्या कर रहे हैं? बस ज्वाइंट कर रहे पीआर भी चेंज कर रहे हैं और क्या करें। तो जी हमारा पीआरवी लग गया न्यू वराई कंपनी का 25 mm का एक का। अभी वाल इसको ऑन करेंगे। ये मेन वाल है। कभी पीआरवी में जैसे फ्लोर पे पानी कम ज़्यादा आता है, देख सकते हैं यहाँ पे एक सिस्टम दिया गया है जैसे ज़्यादा करने काम करने का, सर्विस करने का। अभी जैसे अगर कम है तो इसको राइट साइड में अपन घुमाएंगे इस साइड से, तो प्रेशर जितना चाहिए उनको प्रेशर उतना मिलेगा भरपूर। फिर यहाँ पे कुछ गलत नहीं करना, ज़्यादा भी नहीं करना। ये हो गया सही। वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लाइक शेयर करें। हमारे यूट्यूब चैनल पे, फेसबुक, इंस्टाग्राम पे नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। फिर से नेक्स्ट वीडियो में जय श्री राम।